आज दिल गुस्ताख है। अरे सनी यार, एक काम कर, बेड में कुछ कपड़े रखे हैं, उनको सर्फ में डाल दे और फ्रिज में चिकन रखा है, उसको भी धोकर साफ कर देना, ठीक है? ओके भैया। भैया मैंने कपड़े धो लिए सर्फ के पानी से। और चिकन का क्या किया? उसको भी मैंने धो लिया सर्फ के पानी से। अब क्या करूं? क्या करूं? जा गधे, खुद को भी धो ले सर्फ के पानी में जाके। ओके भैया।